हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल माँ की रसोई में। मौसम बदल रहा है और मौसम के साथ साथ बच्चों और बड़ों में सर्दी खांसी भी बढ़ रही है। मैं आपके लिए बहुत ही असरदार और रामबाण इलाज लेकर आई हूँ, जो कुछ ही मिनटों में बन जाता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। मैं आप लोगों को 2 तरह के रामबाण इलाज बताऊँगी, जिसे आप सीखकर अपने बच्चों को बनाकर पिला सकती हैं। इससे आपके बच्चे जल्दी रिकवर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। ये मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं, जो हमारे घरों में आसानी से मिल जाते हैं। तुलसी के पत्तों में नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर होता है, विटामिन सी और जिंक से भरपूर होते हैं। ये मैंने छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है। अदरक हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसके बाद हमने ये 4 लौंग ली हैं, आप इन्हें ज़रूर डालें। काढ़े में ये बहुत ज़रूरी होती हैं। ये 4 से 5 काली मिर्च हैं, काली मिर्च भी बहुत ज़रूरी होती हैं। और ये 1-2 छोटे टुकड़े दालचीनी के हैं। ये थोड़ी सी हल्दी है। हल्दी हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, तो हल्दी को स्किप ना करें। इसके बाद हमें गुड़ लेना है। इसके बाद एक बड़ा तेज पत्ता लेना है, जिसको मैंने 2 टुकड़े कर लिए हैं, और थोड़ा सा नमक लेना है। 1 गिलास पानी लेना है। पानी को हमें गर्म होने रख देना है। जब तक ये गर्म होएगा तब तक हम अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग सबको अच्छे से कूट लेते हैं। अच्छे तरीके से कूट लेना है। बाद में हमको तेज पत्ते को भी थोड़ा सा कूट लेना है। कूटने से इनका जो फ्लेवर है वो अच्छे से पानी में घुल जाएगा, जिससे हमारा काढ़ा बहुत ही अच्छा बनेगा। ये देखिए, इस तरह। अब ये सभी को हम पानी में डाल देंगे, जिससे पानी के साथ ये अच्छे से उबल जाए। जितने अच्छे से उबलेंगे ये उतना अच्छा काढ़ा बनेगा हमारा। 1 गिलास पानी से आधा गिलास पानी बचना चाहिए। इसके बाद हम हल्दी डालेंगे, फिर ये थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसके बाद हमें गुड़ डालना है और इसको अच्छे से उबलने देना है। अच्छे से उबालना है दोस्तों। ये देखिए हमारा काढ़ा बन के तैयार है। इसको हमें छान लेना है। ये देखिए, इस तरह से हमारा आधा गिलास काढ़ा बन के तैयार है। आप इसे बच्चे बड़े किसी को भी पिलाइए। ये बहुत फ़ायदेमंद काढ़ा है। इससे सर्दी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। हमेशा दवाइयाँ यूज़ करना सही नहीं होता है। कभी कभी बच्चों को घरेलू उपाय भी करनी चाहिए। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी। ये खांसी के लिए बहुत ही बेस्ट इलाज है। ये सौंठ लेना है और काली मिर्च लेनी है, और ये डाबर का शहद है। काली मिर्च को अच्छे से कूट लेना है। पाउडर बना लेना है हमें, जितना हमसे हो पाएगा।
देखिए कूट के इस तरह पाउडर बना लेना है। अब हम इसको थोड़ा सा गरम करेंगे, काली मिर्च को। इस तरह से। इसके बाद इसी में हम सौंठ डाल देंगे, जिसको अदरक का पाउडर रहता है, ये हम घर पे भी बना सकते हैं। अदरक को सुखा के पाउडर बनाना है, और रेडीमेड भी मिलता है बाहर से, आप पैकेट ले सकते हैं। दोनों को अच्छे से गरम कर लिए हैं, इनको एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसके बाद हमको 1 चम्मच शहद डालेंगे हम इसमें। ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है सभी को आपस में। आप इस तरह बना के खाएंगे तो आपकी खांसी बहुत जल्दी आराम मिलेगा आपकी खांसी में।